वितरण कार्यक्रम किया गया आयोजित। शहपुरा संदीपनी विद्यालय में निःशुल्क स्कूटी वितरण कार्यक्रम का आयोजन गुरुवार दोपहर 2 बजे आयोजित किया गया, जहां विद्यार्थियों को मुख्यमंत्री की लाइव प्रसारण कार्यक्रम को दिखाया गया। कार्यक्रम के दौरान प्राचार्य यशवंत कुमार साहू ने विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री की योजना को ग्रामीण अंचलों में विद्यार्थियों के लिए मील का पत्थर बताया। गौरतलब है कि शहपुरा में 27 विद्यार्थी निःशुल्क स्कूटी योजना से लाभान्वित हुए। संदीपनी विद्यालय शहपुरा में निःशुल्क स्कूटी वितरण